बैठ गया वो जो तू बस खिंच गया। ये ऐसा हादसा जी, बरसात ज़्यादा लग रही है और बरसात होने के कारण ये छत गिर गई है। इसमें 8 आदमी दब चुके हैं। ये हमारे जब इन्होंने रुक कर दिया तो हमने बाहर आकर निकाला। एक लड़की मर चुकी और 7 आदमी घायल है। जो कैसी 4 हालत है घायल होती बिल्कुल सीरियस है। जो 3 मार्च आ चुके हैं मुजफ्फरनगर, 4 भी चरथाल से 80 बढ़ती हैं। किस समय की घटना है? ये घटना आज लगभग 3:30 बजे के आसपास की।